बहतर से बहतरीन बनना है आसमा तो सब बन जाते हैं मुझे उसकी जमीन बनना है मुझे उसकी जमीन बनना है और गुरूर तो मैं खुद बखुद बन जाओंगी उसका पहले उसका यकीन बनना है चलो तो चाय के शौक इन तो हम भी हैं एक चाय पर हम भी बोल देते हैं ये शौक है जनाब ये शौक है जनाब इतनी आसानी से ही छूट जाता तो हर कोई चाय का शौक इन ना होता चलो एक घहरा सा मतलब शेर है बदा सुनना जरा शेर कहलो गजल कहलो कुछ भी कहलो मैंने कल अपना पुराना संदुख खोला तो हजारों पन्ने बिखर पड़े जिनने कभी पढ़ा ही नहीं गया यादों की मुठी बंदी रखी उसमें खुलते ही जिस्म में आग सी उतर गई और सुबह होते होते तो वो हाथ में पकड़ा हुआ आखरी खत्वी जल कर राख हो चुका था आगे देखना मेरी कस्ती का डूबना तो लाजमी था उसमें मेरी उम्मीदों का वजन जो बढ़ गया था और आधियों से घर तो एक ना एक दिन तूटना ही था क्योंकि उसे सम्हालने वाला वो पेड़ जो रूट गया था और तूफान को से छोड़ देगा और तूफान को से छोड़ देगा कैसे ये आस रख लूँ बहले ही बहुत मजबूत था वो घर मेरा जो पलवर मैं बिखर गया पर एक बार तूटने के बाद कैसे फिर से एक बार विश्वास रख लूँ अर एक मैं रिलेशनशिप बताना चाहती हूँ अब रिलेशनशिप दो एक लड़का लड़की के बीच में भी हो सकता है मा बेटी के बीच में भी हो सकता है भाई बेहन के बीच में भी हो सकता है या फिर पिता और बेटी के बीच में भी हो सकता है दिखते हैं लाडली तेरी सयानी हो गई रे बाबा अरे हां पीछे मैं बाबा बोलूँगी तो क्या आप लोग रिपीट करोगे ठीक है लाडली तेरी सयानी हो गई रे बाबा सुरू उसकी कोई बाद ने कोई बाद ने लाडली तेरी सयानी हो गई रे बाबा सुरू उसकी कहानी हो गई रे बाबा चार कदम अकेले भी चलने दे रे बाबा गिर कर खुदी उसे समलने दे रे बाबा रख तू भी उस पर वास्ता बाबा तू भी जानता है मुश्किल है थोड़ा रास्ता बाबा रख तू भी उस पर वास्ता बाबा तू भी जानता है, मुश्किल है थोड़ा रास्ता बाबा उसे थोड़ा वक्त दे, सम्मे मिलकर रहने के लिए संग्जा थोड़ा सा आहिस्ता बाबा तेरी लाड़ली है सोना बाबा फिर काहे का रोना बाबा हजारों ख्वाहिशे लिए बड़वड करती रहती है बाबा सयानी जरूर हो गई है तेरी लाडली अब भी गड़वड करती रहती है बाबा हाँ हाँ माना तुझको फिकर है उसके हाथ पीले करने की बाबा पर अभी कुछ मत सोच इस बारे में वस विदाई पर ही करना पलकों को गी ले बाबा और माना कि हमसफर महबत करने वाला मिल जाएगा बाबा क्या वो तेरी तरह कर पाएगा बाबा और आखिर मैं बस यही कहना है बाबा चाहे जिसके साथ गुजरे ये जिन्दगी पर जिन्दगी वर तेरी लाडली ही रहना है बाबा तो एक दोस्त अपर भी सुना देते हैं जब यहां आए हैं तो दोस्त हाथों की लकीरें काफी हैं रास्तों की मुसीवतों को काटने के लिए हाथों की लकीरें काफी हैं रास्तों की मुसीवतों को काटने के लिए हजार हों काफी नहीं एक दोस्त काफी है मुश्किलों को बाटने के लिए शुक्रिया शुक्रिया